हाय फ्रेंड्स, तो आप कैसे हो? और आज आपका मेरे चैनल में स्वागत है। और मैं आज आपको realme 7 Pro के बारे में आज इस वीडियो में रिव्यू बताऊंगा कि इसमें क्या फीचर्स हैं, इसमें क्या क्या कुछ नया आपको देखने को मिलेगा। चलिए आगे इस वीडियो को आगे करते हैं। इस मोबाइल में आपको 65 वाट का चार्जर मिलेगा, जो फास्ट चार्जर होगा। ये 30 मिनट में आपका मोबाइल को फुल चार्ज करेगा। और इसमें 64 मेगापिक्सल सोनी का रियल कैमरा मिलेगा आपको। चार कैमरे आपको बैक में मिलेंगे। और इसकी डिस्प्ले की बात करें तो सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिलेगी, जिसमें आपको धूप या कहीं भी आपको देखने में कोई आपके मोबाइल में कोई दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ेगा। और इसकी प्रोसेसर की बात करें तो क्वाड का 720G स्नैपड्रैगन प्रोसेसर देखने को मिलेगा, जो कि बहुत अच्छा अधिक है इस मोबाइल में, जिसमें आप कुछ भी हाई एप्स या हाई गेम खेलने में या हाई एडिटिंग करने में आपको कोई दिक्कत, हैंग का इशू आपको इस फोन में देखने को नहीं मिलेगा। इसमें 32 मेगापिक्सल सुपर डिस्प्ले में 32 मेगापिक्सल कैमरा, सेल्फी कैमरा देखने को मिलेगा, जो कि बहुत अच्छा है। अगर आपको सेल्फी खींचने या लेने की शौक है तो आप ये मोबाइल आपको बहुत मदद करेगा। इसमें फिंगर की बात करें तो इन डिस्प्ले फिंगर आपको मिलेगा, जो कि बहुत यूनिक फिंगर होता है, जिससे मोबाइल की यूनिक डिजाइन और फैसिलिटी मिलती है, जिससे कि आप बड़े से बड़े ब्रांड का फ़ोन चलाते हैं ऐसा फील करेंगे आप इस फ़ोन को चलाते वक्त। और इसमें डुअल स्ट्रोक स्पीकर हैं, इसमें 2 स्पीकर हैं। इस बैटरी की बात करें तो 42 मिनट में 10 मिनट में 42% चार्ज होगी और 20 मिनट में 43% और 34 मिनट में फुल 100% चार्ज होगी। ये बहुत ही यूनिक बात है कि आप क्या होता है, किसी भी मोबाइल को आप ज़्यादा देर चलाती हैं, उसका चार्जर स्लो चार्ज करता है तो आपको बहुत दिक्कतों का सामना करना पड़ता है, जैसे कि आपको कहीं बाहर जा रहे हो और आपका मोबाइल बहुत देर में चार्ज हो रहा है, तो यह बहुत बड़ा इशू होता है। यह मोबाइल बहुत ही अच्छा इंटरेस्टिंग होने वाला है। आशा करता हूँ आप ये फ़ोन ज़रूर खरीदेंगे, क्योंकि रियलमी कुछ नया करने में पीछे नहीं हटता। रियलमी एक अच्छे से अच्छे प्रोडक्ट प्रोवाइड कस्टमर के लिए कराता है, जिसमें हर कैटेगरी के कस्टमर को देखते हुए हर बजट में स्मार्टफोन अच्छे लॉन्च करता है, और जिसमें आप बहुत बड़े बेनिफिट से आप शॉपिंग कर सकते हो। और फ्लिपकार्ट, अमेजॉन और रियलमी स्टोर पर भी फेस्टिवल सेल लगी हैं, जिसमें आप अपने हिसाब से अपना डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड से नो कॉस्ट EMI पर भी परचेस कर सकते हैं इस मोबाइल को, और आप बहुत अच्छे बेनिफिट कैशबैक के साथ भी इसको परचेस कर सकते हैं। और आपको यह रियलमी एक अच्छा स्मार्टफोन ज़रूर लें, क्योंकि इसमें बहुत सारे फीचर्स अट्रैक्टिव होने वाले हैं। इसकी प्राइस की बात करें तो यह 19,999 में मिलेगा। यह सेल में आप डिस्काउंट फ्लिपकार्ट पर अगर आप SBI का डेबिट कार्ड है तो 10% ऑफ मिलेगा, यानी आपको 1900 रुपये का डिस्काउंट देखने को जरूर मिलेगा आपके 10 डेबिट कार्ड पर, या क्रेडिट कार्ड SBI का हो या यूनो SBI हो, तो आप 10% का कैशबैक आपको जरूर इस मोबाइल पर मिलेगा, जिसमें बहुत अच्छा आपको बेनिफिट भी प्रदान होगा। अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लो, प्रेस द बेल आइकन, ऐसे वीडियो इंटरेस्टिंग सबसे पहले पाने के लिए। आज का वीडियो में आप बस इतना ही, अगले वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।